हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मुबारक में 2-2, 3-3 महीने खाना नहीं पकता था। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा मेरे पास तशरीफ़ लाए और पूछते हैं कि आयशा कुछ खाने को है, तो मैं कहती हूँ कि नहीं या रसूलुल्लाह। तो फिर आपने फरमाया कि आज मेरा रोज़ा है। हज़रत अनस बिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, एक मरतबा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रोटी का एक टुकड़ा लेकर आईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम्हें ये टुकड़ा कहाँ से मिला है? तो उन्होंने बताया, मैंने एक रोटी पकाई थी, मेरे दिल को गवारा न हुआ कि मैं अकेली इसको खाऊं, इसलिए ये टुकड़ा आपके लिए लेकर आई हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यकीन करो बेटी, तुम्हारे बाप के मुंह में 3 दिन से कोई लुक़मा तक नहीं गया। ये पहली रोटी का लुक़मा है जो 3 दिन के बाद मैं खा रहा हूँ। अल्लाह अकबर। हज़रत सैयदना आयशा बताती हैं कि आले रसूल ने किसी भी दिन 2 वक्त खाना नहीं खाया। उसमें एक दिन खजूरें होती थीं